आज सुबह जब मैं बजिस के पास जा रहा था तो मुझे मेरा भांजा कहने लगा कि पहले उसकी वीडियो बनाई जाए। इसकी वीडियो बनाकर मैं आ गया कॉलोनी के अंदर और इनके बर्तन निकालने लग गया और सत्यम भी लग गया इनके डब्बे साफ करने। फिर मैंने सोचा तब तक इनकी प्रोग्रेस चेक कर ली जाए। तो मैंने देखा काफी सारी मटकियों में अंडे आ चुके थे, जिनमें से कुछ अंडे हमारी ही कॉलोनी की नई तैयार हुई फीमेल्स ने दिए थे और इस मटकी में भी एक ही बच्चा बच गया है। फिर मैंने केज वाली मटकी चेक की तो देखा यहाँ भी बच्चे अच्छी ग्रोथ कर रहे थे। फिर मैंने सभी मटकियों से अंडे निकालने शुरू कर दिए। सभी अंडे निकालने के बाद हमारे पास कुछ इतने अंडे हो गए। ये अंडे मैंने सत्यम को फेंकने के लिए दे दिए। फिर मैंने इन सभी को डाइट